तो मेरा नाम है अंकित और आज हम अनबॉक्स करेंगे सिस्का के ट्रिमर को। साथ में इसके एसेसरीज है नॉइस हेयर ट्रिमर, प्रिसिजन ट्राइमिंग हेड, 3 लेंथ बॉडी हेयर ट्रिमर, फॉइल शेवर हेड और इसकी क्या क्या क्वालिटी है। सेल्फ शार्पिंग एंड स्किन फ्रेंडली ब्लेड्स है इसके, और ये 100 से 240 वोल्ट का करंट सहन कर सकता है। वर्किंग टाइम है इसका 50 मिनट का। एलईडी इंडिकेटर है अगर सिस्का ट्रिमर डिस्चार्ज हो जाए तो। ठीक है, देखते हैं इसको अनबॉक्स करके। ठीक है, अनबॉक्स करके देखते हैं इसको। पॉलीथीन को अलग फेंकते हैं। ये रहा, इसके अंदर क्या क्या निकलता है देखते हैं। माफ कीजिएगा, उल्टा पकड़ लिया। ये ऑयल है इसका डालने के लिए इसमें, ताकि ठीक से वर्क कर सके। ये रहा इसका चार्जर, इसको चार्ज करने के लिए। ये चार्जर है 1.5 एम्पियर का, 1 एम्पियर का लगता है। हाथ में कंघी भी दी गई है आपके बालों को संभालने के लिए। ये नॉइस हेयर ट्रिमर है। ये फॉइल शार्पर हेड है, कोई साइड में रखते। ये प्रेसिजन ट्रिमिंग हेड है जरा, और ये 3 लेंथ बॉडी हेयर ट्रिमर है। अब देखते हैं सिस्का की इसको। ये रही वो मशीन, ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है। इसमें एलईडी लाइट भी है, ये देख सकते हैं आप। इसको ऐसे करके बालों को काट सकते हैं, इससे पास के बाल को काट सकते हैं। और इसको रिमूव भी कर सकते हैं, इससे हटा सकते हैं इधर, यहाँ से ये इसको हटा सकते हैं ताकि ठीक से दाढ़ी शेव कर सको। रोक ले।